हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। भाई हम भी ठीक है। ये देखिए टमाटर, बिल्कुल लाल लाल टमाटर हैं। क्या बनने वाला है इनका? अभी इनका बनने वाला है सूप। कैसे बनाते हैं दिखाते हैं आपको। सबसे पहले तो मैंने ले लिया ये। भाई मैं कैसे बनाती हूँ वो बताने वाली हूँ, ठीक है। सबका तरीका अलग अलग होता है, थोड़ा बहुत चेंज होता है। कोई कुछ डालना पसंद करता है तो कोई कुछ। सबसे पहले ये कढ़ाई है जो ये मैंने ले ली है। काम करते करते हम बातें भी कर लेते हैं। अगर इसमें पानी हो तो उसको सुखाना होता है। थोड़ी सी भी बूंद पानी की नहीं होनी चाहिए। अगर पानी रहते हैं, अगर हम ये डाल देते हैं ना घी वगैरह, ऑयल वगैरह, तो पता ही है आपको कितना छिट्टे से लगते हैं एकदम। तो ये मैंने घी ले लिया है। ये टमाटर को मैं कट कर लूंगी इस तरह से। और ये जो घी है अब ये हमारा गर्म हो गया है। इसमें डाल देंगे हम थोड़ा जीरा। और हींग के बिना मेरा कोई खाना रेडी नहीं होता। चुटकी भर हींग तो डालती ही हूँ, अच्छी रहती है, हाजमा भी करती है। तो ये सूप किसके लिए बनने जा रहा है? वंशु के लिए। आज वंशु घर पे ही है। क्यों है वंशु घर पे आज? वो इसलिए है कि वंशु को हो गई है दोबारा से कफ। आराम था, कुछ थोड़ी बहुत थी, 5-7% रहती थी बस, बाकी तो आराम हो गया था। तो वंशु और रक्षु ने कुछ ठंडा ले लिया है स्कूल से आते हुए। चुस्की, पता नहीं क्या कह रहे थे, चुस्की खा ली। तो ठंडा तो अभी जैसे देना नहीं था, कमज़ोर भी है फीवर से और कफ से, तो वो अभी ठीक हुई थी। बीमार चल रही थी ना 1-1.5 महीने से, आपको तो पता ही है। जो रेगुलर व्लॉग देखते हैं उनको तो मालूम ही है। तो आज मैं वंशु के लिए कुछ डाइट प्लान किया है। भाई ये देना है और ये नहीं देना है, उसी की तैयारी में लगी हूँ। उठ के तो मैंने दूध दे दिया था वंशु को, वो मीठा डाल के। फिर उसने पी एक छोटी सी फ्रूटी, क्योंकि जब हमें कफ या जुकाम या कुछ इस तरह की हो जाता है ना, तो हमें लिक्विड में बहुत ज़्यादा लेना चाहिए, पीना चाहिए। तो वंशु का भी मैं वही कर रही हूँ। अभी मैं सूप देने वाली हूँ वंशु को बना के। सूप भी अच्छा रहेगा। उसके बाद क्या करने वाली हूँ आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और क्या क्या मैं नहीं खिलाने वाली, ऐसी कंडीशन में, ऐसी हालत में मैं क्या नहीं देने वाली वंशु को, ये भी आपको ज़रूर बताएंगे। वंशु, ये ये छोंक हमारा हो गया है रेडी। देखो कोई तो इसके उबाल लेता है, ऐसे अच्छे अच्छे टमाटर लेके रेड रेड, इसको उबाल लेता है पानी डाल के। उसमें ये टमाटर हम डाल देंगे। कभी उबल जाएंगे तो क्या करेंगे, इनका छिलका वो उतार देंगे। और छिलका उतारने के बाद हम इसको मैश कर लेंगे मिक्सी में, और उसके बाद हम तड़का लगाएंगे। तब हम सूप को रेडी करते हैं उस टाइम पे। लेकिन मैं कर लेती हूँ छोटे छोटे टुकड़ों में काट के, और इस तरह से मतलब इनको भून लूँगी। जैसे शाही पनीर के लिए हम टमाटर प्याज की ग्रेवी तैयार करते हैं ना,
तो यहाँ प्याज तो डलेगा नहीं, जैसे सूप है ये टमाटो, तो टमाटो को उसी तरह से मतलब मैं भून लूँगी। थोड़ा सा इसमें डालना है नमक, नमक भी हम डाल देंगे। ये देखिए, बाकी तो फिर काला नमक इसमें ऐड करूँगी मैं। काला नमक का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए भाई। वाइट नमक है ना जो, ये बहुत कम मात्रा में खाना चाहिए हमें। शुगर है जैसे चीनी है और नमक है, इनसे आप परहेज ही रखो तो अच्छा है। कम खाओ लेकिन ज़्यादा नहीं, ओवर मत होने दो बिल्कुल भी। कई लोग क्या करते हैं, सलाद में भी नमक, दही में भी नमक, लस्सी में भी नमक, रोटी में भी नमक, मतलब हर चीज़ में नमक, वो भी फुल। इतना नमक खाना हमारी सेहत के लिए भी ठीक नहीं है ना, अच्छा नहीं है। आजकल पहले ही वैसे ही बीपी की प्रॉब्लम, बीपी बढ़ गया, घट गया, ये हो गया, वो हो गया, पता नहीं क्या क्या चलता रहता है। तो नमक ज़्यादा खाने से तो बीपी बढ़ने की प्रॉब्लम हो जाती है। तो भी नमक मैं वाइट वाला तो लेती हूँ बहुत कम, और जो ब्लैक साल्ट है उसका यूज करती हूँ मोस्टली, जैसे दही में, लस्सी में, या फिर रायते के अंदर कुछ तो ऐड करूँगी क्या, ये वाला वाइट नमक। उसके बाद ब्लैक साल्ट ही मैं यूज करती हूँ मोस्टली। देखो वंशु को इस तरह से खांसी हो रखी है, आज फिर से खांसी हो गई है। कल रात से है, मतलब कल शाम को ऐसे उठने लगी थी और रात को काफ़ी उठती है। खांसी का ये बड़ा होता है भाई, बहुत रात को सबसे ज़्यादा उठती है। तो इसी वंशु की आर्टेर में आज मैं लगी हूँ। मैंने इसका आज क्या बंद किया है पता है, लस्सी मैंने ये बना ली है लिस्ट, ये लिस्ट तैयार कर ली है। इसमें मैंने लस्सी और दही आज मैं वंशु को नहीं देने वाली, खट्टा भी नहीं कुछ देने वाली, और चावल भी, ये सब मैं बंद करूँगी। लेकिन टमाटो का सूप मैंने लिस्ट में लिखा है भाई, या तो इसका टमाटो का सूप है जो मैं वो दूंगी गरम गरम, भाई वो पिला दूंगी। और जो अगर दूध दूंगी तो उसमें हल्की सी पत्ती या तुलसी, अदरक इस तरह से डाल के मैं उसको दूंगी आज। और वंशु को जैसे जो खांसी के लिए कोई घरेलू उपचार है ना, घर पर ही हम जो उपचार तैयार कर सकते हैं, जैसे कि शहद में या गुड़ में या कुछ अलग, जैसे भी मैं तैयार करूंगी घर पर ही खांसी के लिए कुछ देने के लिए तैयार करूंगी। अगर वंशु को थोड़ा बहुत भी आराम लगा तो मैं इसी से ठीक करूंगी। अगर बिल्कुल ज़्यादा ही होगी तो डॉक्टर के पास जाऊंगी लेकर। तो घर पर ही कुछ परहेज रखकर, कुछ चीज़ों को ऐड करके, और घरेलू इलाज से ही मैं वंशु की कफ को ठीक करने वाली हूँ। अब की बार देखते हैं ठीक होती है या नहीं होती है, हमें डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है या नहीं पड़ती है। नमक के गरारे भी करवाने हैं, नमक और हल्दी के गरारे हैं ना, बहुत ही गले को आराम दिलाएंगे, ये भी मैं करवाने वाली हूँ। और दूध में तो मैंने बताया थोड़ी सी हल्की सी पत्ती डाल के इसको देने वाली हूँ। और खाने पीने में जैसे हल्का ही दूंगी, या तो सिमी वाली खीर बना दूंगी, चावल वाली तो देनी नहीं है ना, चावल तो बिल्कुल नहीं देना, या उपमा, बेसन का हलवा गरम गरम बनाकर खिला दो और सुला दो बच्चे को, पानी नहीं देना, बस ये ध्यान रखना है। तो ये कुछ चीजों की लिस्ट मैंने तैयार की है जो मैं वंशु को देने वाली हूँ, और कुछ नहीं देने वाली हूँ। इससे क्या होगा, मुझे ध्यान रहेगा कि मैंने क्या कर दिया है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। कई बार होता क्या है, दिन भर के कामों में हम उलझे रहते हैं और ध्यान नहीं रहता, फिर याद आता है ओ बच्चे को तो मैंने ये नहीं खिलाया, वो नहीं पिलाया, ये देना था, ये बना के देना था, तो ध्यान नहीं रहता। कई बार हम इतने बिजी हो जाते हैं। तो मैं एक पेपर पर उतार लेती हूँ कि मुझे क्या करना है, क्या नहीं करना है दिन भर के लिए, किन कामों को प्राथमिकता देनी है। इससे मेरे काम है जो इजी हो जाते हैं, आसान हो जाते हैं। अब ये जैसे हो जाएगा टमाटो इस तरह से, फिर इसको कुछ देर के लिए मैं ठंडा करने के लिए रख दूंगी, फिर इसको मैं मैश कर दूंगी। उसके बाद सिर्फ इसमें मैं तड़का लगाऊंगी, हल्का सा बटर डाल के, और लौंग और दालचीनी का एक टुकड़ा ही डालूंगी। देखिए जैसे कि ये लौंग मैं ले लूंगी, ऐसे दिखाती हूँ,
क्या पता इसमें इस वाले व्लॉग में मैं ऐड कर पाऊँ या नहीं कर पाऊँ, तो इसलिए मैं इसको अभी बता रही हूँ। ये लौंग है जो एक दो तो मैं इसमें लौंग डाल दूंगी। जैसे आज क्वांटिटी कम ही है, इतनी ज़्यादा नहीं है, तो 2 लौंग ही काफ़ी होंगी। तो इसमें 2 लौंग, जैसे जीरा डालते हैं तड़के के लिए, इस तरह से मतलब हल्का सा बटर डाल के और मैं 2 लौंग डाल दूंगी। और ये दालचीनी, ये देखिए दालचीनी का टुकड़ा है, इसके लिए इतना ही बहुत। ये देखिए दालचीनी, ये दालचीनी का टुकड़ा, 2 लौंग मैं उस छोंक में डाल दूंगी। उसके बाद जो ये प्यूरी होगी ना, जो मैं मिक्स करके बनाऊंगी, वो उसमें डाल दूंगी। और पानी है कुछ गर्म करने के लिए, मैं यहाँ रख दूंगी। वो पानी इसमें ऐड कर दूंगी जितना पतला हमें चाहिएगा। इसकी क्वांटिटी यानी लिक्विड में जिस तरह से हमें चाहिएगा उतना पानी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। सूप का तो ज़्यादा जैसे थिक हो तो अच्छा भी नहीं लगता, थोड़ा पीने में हो ना, वही अच्छा लगता है। इस तरह से मैं इसको रेडी करने वाली हूँ। और इसी तरह से कर ली आप लोगों से बातें काम करते करते। भाई बच्चा अगर बीमार है, इस तरह की परेशानी है, खांसी वगैरह है, कफ वगैरह है, तो क्या उसको दें क्या ना दें, इन किन चीज़ों को ऐड करें, आपको भी कुछ हेल्प मिलेगी। कभी कभार कुछ ऐसा हो जाए तो अच्छे से बच्चे को लिक्विड में बहुत ज़्यादा मात्रा में दें, ठीक है। हो सके तो मौसमी का जूस निकालें, लेकिन फ्रीज की नहीं होनी चाहिए, वो ठंडी नहीं होनी चाहिए। जैसे फ्रूटी वगैरह ऐड कर सकते हैं, वैसे तो बाहर की जो चीज़ें मैं कम ही ऐड करती हूँ, लेकिन ऐसी प्रॉब्लम में एक आध बार चलती है, बच्चा आराम से खुश होकर पी लेता है। और जैसे सूप मैंने कहा ये ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से हम अपने बेबी के लिए एक डाइट चार्ट है वो भी हम प्लान कर सकते हैं कि भाई मैंने क्या पिलाना है, क्या खिलाना है, क्या नहीं खिलाना, क्या नहीं पिलाना, किस दिक्कत में क्या सही रहेगा और क्या सही नहीं रहेगा। तब भी खांसी उठती है तो मैं थोड़ा शहद चटा देती हूँ। शहद से क्या होता है, गले की जो खराश है ना वो एकदम से मतलब कम हो जाती है, उससे थोड़ा आराम मिलता है। कुछ देर तक तो खांसी उठती भी नहीं है। तो शहद, जब भी किसी को खांसी हो, चाहे आप बड़े हो, इसमें तो बच्चा हो या कोई भी हो, आप देखना तब आप शहद को मतलब लोगे ना, खाओगे या चाटोगे, तो आपके गले में है ना आराम मिलेगा, ठीक है। तो ये थी कुछ बातें जो आप लोगों के साथ शेयर की। कैसे लगी आपको ये सब जानकारी, मैं किस तरह से और क्या करने वाली हूँ, आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच, लव यू ऑल, बाय, टेक केयर।